हेलो दोस्तों, यू वेलकम टू इन माय चैनल हिडन टेक। आशा करता हूँ आपने डे 1 का प्रैक्टिस कर लिया होगा। आज है हम लोग का कीबोर्ड टाइपिंग कोर्स का डे 2। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आपको याद होगा कि डे 1 में आपको मैंने जी और एच का यूज नहीं बताया था। तो आज मैं आपको जी और एच का यूज बताने वाला हूँ। तो डे 1 में आपको मैंने बताया था कि उंगलियों को कहाँ पे प्लेसिंग करना है। ASDF सेमी कोलन LKJ और इसको स्पेस बार में। जी और एच का यूज मैंने नहीं बताया था, तो आज मैं आपको जी और एच के का यूज मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले क्या करना, पहले फर्स्ट दिन के लिए मैंने बताया था कि ASDF सेमी स्पेस बार सेमी कोलन LKJ। ऐसे आपको ASDF सेमी कोलन LKJ ऐसे मतलब इसको टाइपिंग करना है। बट जी और एच को छोड़ा था मैंने, तो आज मैं इसको लेते हुए बताऊँगा। ASDF GF स्पेस बार सेमी कोलन LKJ ऐसे। ASDF GF स्पेस बार सेमी कोलन LKJ। दोस्तों आपने देखा, नोटिस किया कि मैंने जी का प्रेस करना तो इससे किया, एच प्रेस करना इससे किया, फिर मैं इसको वापस ले गया। तो उसी तरह दोस्तों यहाँ पे यू इस वाली उंगली से जी को, इस वाली उंगली से एच को प्रेस करना है और उसको वापस अपने प्लेसिंग स्थान ले जाना है। ASDF GF स्पेस बार सेमी कोलन LKJ। इसी तरह डे 2 में करना है आपको। और ये वाली उंगली जो यहाँ पे की छूट रही है, इसको मैं अगले वीडियो में बताऊँगा। और फिर से देख लीजिए दोस्तों, ASDF GF स्पेस बार सेमी कोलन LKJ। दोस्तों एक बात मैं आपको महत्वपूर्ण बात बता दूं कि अगर आप अपनी कलाई को, ये जो कलाई है आपके, अगर आप उठा के टाइपिंग करते हैं जैसे इसको ऐसे रख के, तो आपके लिए बेटर होगा। अगर आपके लिए बेटर होगा, नहीं तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, बट इसके लिए आपको अगर दर्द नहीं हो रहा तो आप उठा के ही करें, तो टाइपिंग करने में आसानी होगा और स्पीड भी बढ़ेगा।